ऐसा मंदिर जिसके पत्थर को थपथपाने पर डमरू की आवाज आती है। जी हाँ, जटोली शिव मंदिर। ये मंदिर हिमाचल प्रदेश के सोलन शहर में स्थित है। दक्षिण द्रविड़ शैली में बने इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फुट है। ये एशिया का सबसे ऊंचा मंदिर है। मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे। इस मंदिर को पूरा तैयार होने में करीब 39 साल का समय लगा था। करोड़ों रुपए की लागत से बने इस मंदिर की खास बात यह है कि इस मंदिर की दीवार को थपथपाने से डमरू की आवाज आती है। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना।